الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم يوم تبيض وجوه وتسود وجوه فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. محترم بھائیو و بزرگو، آج کے درس میں سورہ آل عمران کی آیت نمبر 104 اور 5، یہ دونوں آیتیں آپ کے سامنے پڑھی گئی، بڑی اہم آیتیں ہیں. اور بسم اللہ رب العالمین نے ایک بہت بڑی اچھی بات بیان کی ہے. انشاءاللہ آج کے درس میں ان باتوں کی وضاحت آپ کے سامنے پیش کی جائے گی. سب سے پہلے ان دونوں آیتوں کا ترجمہ آپ دیکھیں. اللہ نے فرمایا وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ تَفَرَّقُوا، اے میرے بندو تم ان کی طرح مت بنو جنہوں نے دین میں فرقہ بازی کی، اختلاف کیا. من بعد ما جاءوا البینات، جبکہ اللہ تعالیٰ کی کلن کلن نشانیاں ان کے پاس آ گئی. وَأُولَئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ، اور ایسے لوگوں کے لیے بہت بڑا عذاب ہے. یہ پہلی آیت کا ترجمہ ہے. اور دوسری آیت کا ترجمہ یہ ہے، اللہ نے فرمایا یوم تبیض وجوہ، قیامت کے دن جب میدان محشر قائم کیا جائے گا، جب قیامت کا دن ہوگا، اللہ نے فرمایا یوم تبیض وجوہ، قیامت کے دن بعض لوگوں کے چہرے چمکیں گے. وتسود وجوہ، اور بعض کے چہرے کالے ہو جائیں گے، یعنی ان کے چہروں پر جو ہے ذلت اور کالا پن ان کے چہرے پر لایا جائے گا. فَأَمَّا الَّذِينَ اسْوَدَّتْ وُجُوهُهُمْ، وہ لوگ جن کے چہرے کالے ہو جائیں گے. أَكَفَرْتُمْ بَعْدَ إِيمَانِكُمْ، فرشتے ان سے کہیں گے أَكَفَرْتُمْ بَعْدَ إِيمَانِكُمْ، کیا تم لوگوں نے ایمان کے آ جانے کے بعد کفر کیا. فَذُوقُوا الْعَذَابَ بما كنتم تكفرون، اب عذاب کو چکھو. بما كنتم تكفرون، تم نے دنیا میں جو کچھ کفر کیا تھا اس عذاب کو چکھو. یہ دونوں آیتوں کا مختصر ترجمہ آپ کے سامنے پیش کیا گیا. اب آئیے ان دونوں آیتوں کی تفسیر آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں. پہلی آیت جو آیت نمبر 104 ہے، اللہ رب العالمین نے اس آیت کے اندر اہل ایمان کو کہا، جو ایمان والے ہیں، کہا اللہ تعالیٰ نے وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ تَفَرَّقُوا، اے میرے بندو تم ان کی طرح مت بنو جنہوں نے دین میں فرقہ بازی کی، یعنی مختلف جماعتیں، انہوں نے مختلف گروپوں میں اپنے آپ کو تقسیم کر لیا. دیکھو دین ایک ہے، قرآن مجید ایک ہے، اور اللہ بھی ایک ہے، اس کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی ایک ہے. جب سب چیزیں ایک ہیں تو آپس میں فرقہ بازی، آپس میں گروپ بندی اختیار کرنا غلط ہے. اس کے بعد آگے اللہ نے فرمایا اختلافوا من بعد ما جاءهم البینات، رب کی کلم کل نشانیاں آنے کے بعد آدمی اس میں اختلاف نہ کرے. دیکھو اللہ کی نشانیاں موجود ہیں، اللہ کی بہت ساری آیتیں اس زمین پر موجود ہیں. آدمی ان تمام نشانیوں کے آنے کے بعد اگر اختلاف کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ نے اس کا انجام بیان کیا، ایسے لوگوں کے لیے ہم نے بہت بڑا عذاب تیار کر رکھا ہے. اب آئیے دوسری آیت جس میں اللہ تعالیٰ نے یہ بات بیان کی کہ قیامت کے دن جزا اور سزا کے طور پر لوگوں کی دو قسمیں ہوں گی، یعنی بدلہ اور جزا، یعنی سزا اور بدلے کے طور پر قیامت کے دن لوگوں کی دو قسمیں ہوں گی. پہلی قسم کے لوگ وہ ہوں گے جو دنیا میں متقی ہوں گے، جن کے عمل میں اخلاص ہوگا، جن کا عمل سنت کے مطابق ہوگا، ان کو انعام کیا دیا جائے گا. اللہ نے فرمایا یوم تبیض وجوہ، پھر ایک بار دیکھیں، پھر ایک بار سنیں. قیامت کے دن وہ لوگ جو دنیا میں سنت کے مطابق عمل کرتے تھے، جن کے عمل میں اخلاص تھا اور جن کے دل میں اللہ کا ڈر تھا،
अल्लाह ताला उन्हें बतौर इनाम ये उन्हें मकाम देगा कि उनके चेहरों को अल्लाह ताला बिल्कुल सफेद कर देगा। सफेद कैसा? जिस तरीके से बर्फ जो होता है, बर्फ बिल्कुल सफेद होता है। तो अल्लाह ताला कयामत के दिन कल सुन्नत के मुताबिक चलने वाले यानी अहले सुन्ना वल जमा जिनका हर अमल अल्लाह के सुन्नत के मुताबिक और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक जिनका अमल होगा, जिनकी जिंदगी पूरी सुन्नत के मुताबिक गुजरेगी और जिनके दिल में अल्लाह का डर होगा, जिनके अमल में इखलास होगा, अल्लाह ताला ऐसे लोगों को बतौर इनाम ये देगा कि उनके चेहरों को अल्लाह रब्बुल आलमीन बिल्कुल सफेद कर देगा, चेहरों में अल्लाह चमक डाल देगा। आप देखते हैं कि बास के चेहरों को नूरानी कहते हैं, ये नूर जो है नूरानी चेहरा अल्लाह ताला कयामत के दिन उन लोगों को करेगा जिनके पास तीन चीजें होंगी, एक दिल में अल्लाह का डर, दूसरा अमल में इखलास और तीसरा उनका हर अमल किसके मुताबिक होगा? सुन्नत के मुताबिक। कोशिश ये करें कि तीन चीजें अपने अंदर पैदा करें तो बदला क्या मिलेगा आपको? कयामत के दिन अल्लाह रब्बुल आलमीन ऐसे लोगों को उनके चेहरों को अल्लाह ताला नूर से भर देगा। और आप जानते हैं यहां पर बता दूं, 100 लोग हैं। अब 100 लोगों में एक आदमी को आपको चुनना है, और वो एक आदमी कौन? वो एक आदमी वो जिसको आप इनाम देने वाले हैं। 100 आदमी है और 100 आदमी एक ही चेहरे के हैं तो आपको कंफ्यूज हो जाएगा किसको दें। लेकिन 100 आदमी में एक आदमी जिसको हम अच्छा लिबास पहनाकर वहां पर तैयार करते हैं, क्यों? ताकि वो 100 लोगों में एक आदमी को हमें चुनना है। तो अल्लाह ताला क्या करेंगे? कयामत के दिन अल्लाह ताला तमाम लोगों को इकट्ठा जमा करेंगे, सब एक साथ होंगे। लेकिन उन लोगों में बास ऐसे भी होंगे जिनके चेहरे चमकेंगे, नूरानी चेहरे होंगे, इनको देखकर अल्लाह ताला ये बात जान लेगा, ये मेरे वो बंदे थे जो दुनिया में अमल करते थे इखलास के साथ करते थे, जिनके दिल में मेरा डर मेरा खौफ कूट कूट कर भर दिया गया था, और ये मेरे वो बंदे थे जो दुनिया में मेरे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सुन्नत के मुताबिक अमल करते थे। अल्लाह ताला जान लेगा, उनके चेहरों पर चमक खुद ब खुद आएगी, जी ऑटोमेटिकली आएगी वो चमक। इसीलिए कोशिश ये करें। अल्लाह ने फरमाया यौम तबयद्दु वुजूह, कयामत के दिन बाद लोगों के चेहरे नूर से चमकेंगे। अब ये तो कौन होंगे मैंने बता दिया, आगे अल्लाह ने फरमाया वतस्वद्दु वुजूह, बाद लोग ऐसे होंगे जिनके चेहरे ऑटोमेटिकली खुद ब खुद उनके चेहरे काले हो जाएंगे। जी दुनिया में कालापन हमारे पास भी है, चेहरों में बास काले हैं बास गोरे हैं, लेकिन वहां पर चेहरे जो है खुद ब खुद ऑटोमेटिक काले हो जाएंगे, यहां पर गोरे होंगे, यहां पर वो लोग गोरे होंगे, लेकिन कयामत के दिन उनके चेहरों पर ऑटोमेटिकली कालापन आ जाएगा। ये क्यों होगा? अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान मजीद के अंदर और बेशुमार आयतों में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इसकी वजाहत की, कहा कि ऐसे लोगों का ये अजाब होगा कि जो लोग दुनिया में ना अमल इखलास से करते थे, ना उनके दिल में अल्लाह का डर था, ना उनका अमल सुन्नत के मुताबिक था, तो उन्हें बतौर सजा ये चीज दी जाएगी कि अल्लाह ताला उनके चेहरों में अल्लाह ताला कालापन अल्लाह ताला डाल देगा, जिससे अल्लाह को यह मालूम हो जाएगा कि वो लोग हैं जो दुनिया में अमल में इखलास नहीं करते थे और जिनके अंदर तखवा नहीं था, अल्लाह को मालूम हो जाएगा ये वो लोग हैं। उसके बाद अल्लाह ने फरमाया फअम्मल लदीना इस्वद्दत वुजूहुहुम, अब अल्लाह के फरिश्ते जो होंगे उनका बिहेवियर किसके साथ? जिनके चेहरे काले होंगे उनके साथ फरिश्तों का बिहेवियर क्या होगा? आइए अल्लाह फरमाते हैं फअम्मल लदीना इस्वद्दत वुजूहुहुम, हाँ रहे वो लोग जिनके चेहरे काले पड़ जाएंगे, फरिश्ते उनसे इस अंदाज से पेश आएंगे, कहेंगे अकफर तुम बाद ईमानिकुम, तुम वो लोग हो
जिन्होंने ईमान के बाद कुफ्र किया, वदुखुल अदाब, हाँ चको बेटा अदाब चको, अजाब चको। अब दुनिया में तुमने कुफ्र किया था ना, इस्लाम में लाए थे, कुफ्र किया था ना, दीन को छोड़ दिया, अब चको सजा चको। बीमा कुन तुम तक फुरून, तुम्हें जो आज अजाब दिया गया है ना, तुम्हारे चेहरे पर जो कालापन आया हुआ है ना, तुम्हारे उन आमाल की सजा है जो तुम दुनिया में जी किया करते थे। पता ये चला कि जिस तरीके से दुनिया में अगर कोई आदमी अपने मालिक की बात नहीं सुनता है, जिसके हाथ के नीचे काम करता है, और अगर वो मालिक आपसे नाराज है या फिर आपसे गुस्से में है, तो किस अंदाज के साथ पेश आता है आप जानते हैं। इसी तरीके से कल अल्लाह के फरिश्ते उन लोगों के साथ बहुत बुरा सलूक करेंगे जो दुनिया में इस्लाम को छोड़ देंगे, अल्लाह रब्बुल आलमीन के अहकाम को छोड़ देंगे, तो फरिश्ते इनके साथ ऐसे अंदाज से पेश आएंगे। अब यहां पर आज के दर्स में मैं आपके सामने इस आयत के मुताबिक अल्लाह के रसूल की हदीस आपके सामने पेश करूंगा। उससे पहले आप इस हदीस को अच्छी तरह सुने। रावी हदीस जो है अल्लाह के नबी के बड़े मशहूर सहाबी हजरत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हुमा है। आज का ये जो हदीस मैं आज की इस आयत में पेश कर रहा हूं, इस हदीस को पैगाम समझकर अपने घरों को ले जाए। हजरत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रिवायत है, फरमाते हैं अल्लाह के रसूल ने फरमाया, اذا كان يوم القيامه رفع لكل قوم ما كان يعبدونه, जब कयामत दिन होगा तो अल्लाह रब्बुल आलमीन हर एक कौम के सामने उनके माबूदों को पेश करेंगे। मालूम यह हुआ कि दुनिया में हम अल्लाह को छोड़कर किसी और को अपना माबूद बना ले तो कयामत में अल्लाह ताला क्या करेगा, जिनकी हम अल्लाह को छोड़कर इबादत करते थे सब सामने आ जाएंगे, पूरे माबूद सब सामने आ जाएंगे। अब कौम के लोग दुनिया में जिसको अपना माबूद समझते थे उसको सजदा करने के लिए आगे बढ़ेंगे, क्या करेंगे, सजदा करने के लिए आगे बढ़ेंगे। अचानक क्या होगा, अचानक सजदे के लिए आगे बढ़ेंगे, क्या होगा, जो माबूद सामने आ जाएगा गायब हो जाएगा। तो ये क्या हो गया, सजदा करना है गायब हो गया, किसको करना है, ऑटोमेटिक आएगा जो माबूद जिसकी तुम इबादत करते थे अल्लाह ऑटोमेटिक लाएगा। उसके बाद ये लोग उसको देख के जब ललचाएंगे सजदा करने आगे बढ़ जाएंगे, वो अचानक माबूद गायब हो जाएगा। अब वहादीनो गम हो जाएगा, अरे ये क्या हो गया, जिस माबूद को दुनिया में पूछते थे आज जो माबूद आया था अचानक गायब हो गया, अब दिलों में गम आ जाएगा और चेहरे पर मायूसी हो जाएगी। वबकी अहलुल क़िबला, अब बचेंगे कौन, अहलुल क़िबला यहूद और नसारा ये बच जाएंगे, और उसके अलावा कौन बचेंगे, ईमान वाले लोग बच जाएंगे, अहलुल क़िबला से बात ईमान वाले लोग बचेंगे, यहूदी बच जाएंगे नसारा बच जाएंगे। क्यों, इसलिए क्योंकि कोई माबूद नहीं था तो सिर्फ एक, वो कौन, अल्लाह रब्बुल आलमीन। अब क्या होगा देखिए, فَيَأْتِيَهُمُ اللَّهُ, अल्लाह ताला उनके सामने आएगा। कितना बड़ा मकाम है देखो, अल्लाह ताला खुद बहुत उनके सामने आएगा। فَيَسْجُدُ لَهُ مَنْ كَانَ يَسْجُدُ فِي الدُّنْيَا, अल्लाह ताला के सामने जो लोग दुनिया में अल्लाह के सामने सजदा करते थे वो अल्लाह ताला को देखेंगे, रब का दीदार अपने आंखों के सामने करेंगे, और देखने के बाद अल्लाह क्या करेंगे, वो लोग अल्लाह के सामने सजदा करेंगे। ثُمَّ يُؤْذَنُ لَهُمْ, फिर उसके बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, ثم يؤذن لهم فيعرفون رؤوسهم وجوه المؤمنين, अल्लाह ताला तमाम के चेहरों पर अल्लाह ताला नूर को फैलाएगा, वो मंजर अल्लाह ताला हम में से हर एक को दे, ये मंजर लाने की कोशिश करें भाई लोग, इस मंजर के लिए अल्लाह से दुआएं करें, क्योंकि जब अल्लाह ताला को कोई इंसान अपनी आंखों के सामने देखेगा ना, खुशी का कोई मकाम नहीं रहेगा, खुशी का कोई मकाम नहीं रहेगा, अल्लाह के सामने अल्लाह ताला हमारे सामने आएगा, हम अल्लाह को सजदा करेंगे और अल्लाह ताला अहले ईमान के चेहरों पर अल्लाह ऐसा नूर डालेगा मिस्लु सरज बयावा, जिस तरीके से सफेद बर्फ होता है अल्लाह उससे ज्यादा अहले ईमान के अल्लाह ताला चेहरों को चमकाएंगे। अब यहाँ पर
जो लोग मुनाफिकीन होंगे, जो काफिरीन होंगे, जो अल्लाह तआला की इबादत नहीं करते थे, वो लोग कहेंगे अल्लाह ये सज़ा हमें क्यों दिया, हमने ऐसा कौन सा गुनाह किया। अल्लाह तआला फरमाएंगे तुमने गुनाह ये किया कि तुमने हमारी इबादत को दुनिया में नहीं किया, तुमने हमारी माबूद परस्ती नहीं की, इसीलिए आज तुम्हें इसका अज़ाब दिया जा रहा है। ये पूरी हदीस इमाम मुस्लिम ने अपने सही में रिवायत किया है। पता ये चला इस आयत के तहत अल्लाह के नबी की बेशुमार हदीसें हैं। बस मैं आज के इस आयत से ये पैगाम देना चाहता हूँ कि आप अगर ये चाहते हो कि अल्लाह ताला कयामत के दिन आपके आपके चेहरे पर नूर डाल दे, आपका चेहरा नूरानी हो जाए, तो उसके लिए तीन चीजें करें। पहली चीज अल्लाह का डर पैदा करें, दूसरी चीज अमल में इखलास पैदा करें, और तीसरी चीज कोई भी अमल हो, चाहे छोटा अमल हो या बड़ा अमल हो, सुन्नत के मुताबिक करें। नबी का जो तरीका है उसी के मुताबिक अगर आप अमल करेंगे तो बंदा आपको ये मिलेगा अल्लाह कयामत के दिन आपके चेहरों को नूरानी कर देगा। ये अल्लाह ने इस आयत में पैगाम दिया है। अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन मुझको और आपको इन आयतों में जो जो बातें बताई गई सबसे पहले मुझे अबाद या तमाम को इस पर अमल की तौफीक अता फरमाए। सुभानल्लाहि बिहमदिही सुभानकल्लाहु वबिहमदिक अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंत अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक।